बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। शेर रब्बानी मोबाइल एक्सेसरी एक और नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। आज हम आपके लिए एक और सेल लेकर आए हैं जी। हैंडफी की सेल है हमारे पास, स्पीड कंपनी और ऑरेंज कंपनी की। बहुत ही खूबसूरत चीज़ें जी, बहुत ही खूबसूरत मॉडल है। ये 3 इसमें मॉडल है स्पीड कंपनी के, बहुत ही कमाल की चीज़ें बनी हुई हैं। और 3 ही हमारे पास इसमें ऑरेंज कंपनी का मॉडल है जी। बहुत ही मशहूर मरूफ ये कंपनी है एक्सेसरी में। ऑरेंज ब्रांड है जी और स्पीड ब्रांड है। बहुत ही कमाल की चीज़ें हैं। साउंड क्वालिटी इनका बहुत ही आला है और प्राइस इसकी बहुत ही मुनासिब है। ये हम आपको इसका 1 बाय 1 इसका डिज़ाइन चेक करवाते हैं तीनों का स्पीड के। ये देखें, ये स्पीड का एक मॉडल है। इसकी वायर भी बड़ी खूबसूरत और बड़ी फ्लेक्सिबल है स्पीड ब्रांडिंग के साथ। इसके बाद एक ये मॉडल है। ये तीनों मॉडल अलग अलग हैं जी, बहुत ही कमाल की चीज़ें बनी हैं। ये देखें, ये चमक चेक करें आप, इसकी बड़ी कमाल की चीज़ बनी है। भी इस पे भी ये सेम उसी तरह स्पीड की ब्रांडिंग है जी। ये देखें, इसकी वायर का कलर बहुत खूबसूरत है, बहुत ही डिसेंट कलर बना हुआ है। एक ये ब्लैक में, ये देखें, ये ब्लैक में भी बड़ी खूबसूरत चीज़ है जी। ये देखिए, इसके स्पीकर ग्रिल पे जो है ना जनाब, वो स्पीड की ब्रांडिंग है। बड़ी कमाल की चीज़ बनी हुई है। पैकिंग में इनकी बड़ी खूबसूरत है। ये देखें, और प्राइस इंतहाई मुनासिब है। इसी तरह इसमें 4 मॉडल है जी ऑरेंज में। ये देखिए, एक ये मॉडल है जी, एक ये ब्लैक में है जी बिग बूफर में। जो लोग ज़्यादा साउंड पसंद करते हैं, ज़्यादा जिनको आवाज़ अच्छी लगती है, बेस क्वालिटी जिनको ज़्यादा चाहिए, वो ये चीज़ इस्तेमाल करें। और इसमें एक और मॉडल भी है हमारे पास, वो भी हम आपको दिखाते हैं। इसकी वायर भी जो है वो डिफरेंट स्टाइल से उन्होंने बनाई है, गोल नहीं है, ये थोड़ी सी चौरस टाइप उन्होंने बनाई है। बहुत ही खूबसूरत चीज़ बनी हुई है। ये इसकी जो जैक है इसका, वो भी मेटल पिन में है। ठीक है जी। इसके बाद एक ये चीज़ है, एक ये मॉडल है। ये आजकल जो ये डिज़ाइन है बहुत ट्रेंडिंग में है जी, बहुत ज़्यादा चल रही है वाला डिज़ाइन। जिस तरह वो एप्पल के एयरपोर्ट प्रो उस तरह का डिज़ाइन उन्होंने बनाया है। इसकी भी वायर जो इस तरह है, बड़ी खूबसूरत लगती है लगी। इसकी भी जो पिन है मेटल में है। 3.5 mm जैक है इसका। इसके बाद एक ये चौथा मॉडल है हमारे पास। ये देखिए, ये दूसरों की निस्बत इसका जनाबे वाला, ये देखिए स्पीकर इसका बहुत बड़ा लगा हुआ है। इसका जो साउंड क्वालिटी है, बेस, इन सब से जो टॉप क्लास बेस है वो इसकी है। लेकिन रेट हम इसका भी सेम ही रखेंगे। इसकी इनकी भी बहुत अच्छी है, लेकिन इससे अगर कुछ ज़्यादा ओवर बेस किसी को चाहिए तो वो ये चीज़ है। इन सब की जो प्राइस है वो हमने मार्केट में पहले सेल खुद की है, 350-400 रुपये सेल की है हमने। कुछ इसमें हमने डील में भी लगाई हुई थी, लेकिन फिल वक्त हमने इसका सबका जो है ना सेम रेट कर दिया है। सिर्फ और सिर्फ 300 रुपये में ये मिलेगी आपको। सारे 5 मॉडल हैं, ये सॉरी 7 मॉडल है। 7 मॉडल है, 4 ऑरेंज के हैं, 3 स्पीड के हैं। 300 रुपये में सारे मॉडल कोई भी लें आप। अगर आप क्वांटिटी ज़्यादा लेंगे तो रेट आपको और बहुत मुनासिब मिल जाएगा। दुकानदार हज़रात भी रब्ता कर सकते हैं। व्हाट्सएप नंबर पर रब्ता करें, ऑर्डर बुक करवाएं, चैनल को सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज़।